खांसते खांसते परेशान हो गए हैं, लेकिन खांसी है कि जाने का नाम ही नहीं ले रही है। तो ऐसे में आपको आज की भुनी हुई अदरक की रेसिपी को जरूर ट्राई करना चाहिए। तो अदरक को पहले अच्छे से सेक लेंगे 4-5 मिनट के लिए, फिर ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद में पानी डाल के साफ कर लेंगे जला पार्ट, फिर चम्मच छिलका हटा देंगे। छिलका हटाने के बाद में इसको हम बारीक बारीक कट कर लेंगे, फिर मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। पेस्ट बन गया एकदम बारीक सा, कढ़ाई में निकाल लेंगे। अब जितना हमने अदरक लिया उसको डबल लेंगे हम गुड़ या जैगरी। तो मैंने 250 ग्राम गुड़ को एकदम बारीक बारीक कट कर लिए डाल देंगे और लो फ्लेम में बिना पानी डाले अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। आधी चम्मच अजवाइन का पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी इलायची पाउडर ली है, आधी चम्मच काला नमक लेंगे, साथ में ऐड कर देंगे आधी चम्मच देसी घी। सभी चीजें हमारे गले के लिए बहुत अच्छी होती है। भून लेंगे पैन को छोड़ने तक। जब मिक्स हमारा पैन को छोड़ने लगे इसे इकट्ठा हो जाएगा, इस तरह से डो की फॉर्म में आ जाएगा। फिर निकालेंगे बाउल में और ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं जिंजर कैंडी, जो कि हमारे गले के लिए बहुत अच्छी होती है। बना लेंगे इस तरह से गोल गोल, फिर चीनी के बूरे यानी पिसी हुई चीनी में कोट कर लेंगे। बस हफ्ते भर खाइए, अभी खांसी मिनटों